जय श्री कृष्ण। आज हम दाल मेथी की बहुत ही आसान रेसिपी देखेंगे। कढ़ाई में 2 चम्मच तेल डालेंगे, 1/4 छोटी चम्मच राई डालेंगे, 1/4 छोटी चम्मच जीरा और 2 चम्मच अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे और इसे हल्का भून लेंगे। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। इसमें मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाली है, 1/4 टीस्पून। अब इसमें 1 मुट्ठी हम बारीक कटी हुई मेथी डालेंगे। तुअर की दाल में हल्दी, नमक और हींग डालकर मैंने उबाल लिया है। अब इसमें हम उसे ऐड करेंगे। लीजिए, तैयार है टेस्टी दाल पालक। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। राधे राधे।